welcome back to my channel and welcome to yet another video. This video is all about swatching all my foundation. I do have a lot of foundation and I'll be swatching all of them for you guys. Also, I'll be rating them according to my liking. So do watch this video till the end. Kya pata koi aapka perfect shade ka foundation mil jaye. Also, if you like any of the product, the link will be mentioned in the description box. So do have a look. Also, do consider subscribing my channel. Also, follow me on my Instagram account because I'm super active there. And yeah, let's just move ahead with the video. So before applying any foundation, I would like to apply some moisturizer on my skin. So first we'll start with the tint. This is Maybelline ka Fit Me fresh tint with SPF 50 in the shade 03. Product was so in trend back then. So I have seen a reel where the blogger or influencer, whoever may be, she claims that this product has water in it, and I do feel like, because when you shake it, you can feel a lot of liquid in it. I don't know. But yeah, always consider shaking your foundation before applying on your skin. क्योंकि बहुत बार ऐसा हो जाता है कि हम लोग बरसों बाद फाउंडेशन लगाते हैं, सो देर आर चांसेस कि वो उतना यू नो सेटल हो जाएगा, सो ऑब्वियसली द वाटरी पार्ट विल कम अप. सो आई एम गोना टेक लिटल अमाउंट. ओ इज इट डज हैज़ वाटर इन इट, ऑल्दो आई हैव शेक्ड अ लॉट. I don't feel like applying this on my skin. So this is how the shade looks. This is 03 shade, but this doesn't matches my skin tone. If you can see, this is too bright for me. Let's try to blend it. This is for a little fairer skin, like I guess two shade fairer than my skin tone. Now we'll move ahead with another foundation. This is from Faces Canada. It is All Day Hydra Matte Foundation. This is a 3-in-1 foundation. This foundation has a moisturizer, sunscreen, and obviously a foundation. This has vitamin C and orange extract, SPF 30. So let's swatch this one as well. This is also a shade lighter to my skin tone. Some shades look perfect when I see them in mirror, but when I look them in camera, वो बहुत ही अलग दिखते हैं. I have used this foundation many times और ये हमेशा हर बार मुझे अलग अलग लुक देता है. कभी कभी ये बहुत लाइट लगता है मेरे स्किन टोन से और कभी कभी एकदम परफेक्टली मैच होता है. नाउ लेट्स ब्लेंड इट. दिस इज व्हाट आई एम टॉकिंग अबाउट. नाउ when I see this in mirror, I can't see anything. Like it looks perfect, like the shade perfectly matches my skin tone, but when I see in camera, ye thoda sa light ho raha hai, but I guess ye phir bhi theek hai. The shade is soft sand. Whenever you buy foundation online, make sure that the shade perfectly matches your skin tone. But hamesha aap jo dekhte ho wo nahi aata hai. And the perfect example of that, Maybelline ka Fit Me foundation. This is in the shade sun beige.
जब मैंने इसको ऑनलाइन देखा था तो ये शेड बहुत ही अलग था, बट व्हेन आई हैव रिसीव दिस द शेड लुक्स कम्प्लीटली डिफरेंट. अगर मुझे फ़ोटो मिलता है तो आई विल डेफिनेटली शो दिस टू यू गाइस. इवन आई हैव शेयर्ड अ स्टोरी रिगार्डिंग द सेम लाइक द इशू, क्योंकि इस पे बहुत ही ज़्यादा वॉर्म और एकदम मीडियम टोन में लग रहा था ऑनलाइन में ये शेड, बट व्हेन आई रिसीव्ड इट ये काफ़ी अलग लग रहा है जो ऑनलाइन दिखाया गया है उससे. सो दैट्स द रीज़न कि ये शेड थोड़ा सा वन टोन लाइटर है मेरे स्किन टोन से. सो दैट इज़ वाई वेन एवर यू बाई थिंग्स ऑनलाइन, आई मीन स्पेशली फाउंडेशन, दैन इट इज़ नेसेसरी दाई लाइक इट इज़ मस्ट दैट यू नो योर स्किन, लाइक यू नो योर स्किन टोन एंड यू नो द कलर थियोरी हाउ इट वर्क्स. लेट मी टेक अ लिटल अमाउंट. This is again in a warm tone. Now let's swatch it here. When I see this shade in mirror, ये काफ़ी अलग लगता है मेरे skin से, but when I see on camera, ये perfectly matches होता है. I don't know how this color theory works. Let's blend it. ये शेड व्हेन आई सी इन मिरर ये थोड़ा सा लाइट, लाइक वन शेड लाइट लगता है मुझे. नाउ विल मूव अहेड विद द नेक्स्ट फाउंडेशन. सो इन टोटल आई हैव 10 फाउंडेशन एंड सॉरी या 8 फाउंडेशन एंड 2 स्किन टिंट. अनदर फाउंडेशन इज दिस एक्वाहोलिक hydrating foundation from Sugar. This is in the shade Brave. I really love the packaging and everything. It has kind of sponge applicator which can be also used to blend your foundation. But yes, stamp jaisa feel, matlab stamp jaisa thoda sa finishing deta hai. That's why I have never used it. The another good part about the foundation is you can open this and you can remove this applicator और आप directly भी इससे apply कर सकते हो, which was a really good thing. I feel like some products are really good but they are not loved much by consumers. This is also a warm tone foundation. This is a perfect warm tone. Let's apply. When I apply this ऐसे तो ये मुझे बहुत ही dark लगता है मेरे skin tone से, but when I blend it, हाँ ये ठीक ही लगता है, but it gives like एकदम orangey थोड़ा सा feeling. Let's use इसका blender to blend. ये काफ़ी अच्छा coverage भी देता है. You can see I have ब्लैक मोल ओवर ईयर और ये मैंने अच्छे से इसको हाइड भी कर लिया. लाइक नॉट एकदम से गुड कवरेज, लाइक इट्स अ बिल्डेबल कवरेज आई गेस, शियर टू बिल्डेबल कवरेज आई गेस. दिस फाउंडेशन परफेक्टली मैचेस माय स्किन टोन, बट फिर भी ये कुछ ज़्यादा ही वॉर्म है मेरे स्किन टोन से. I have one more foundation from Sugar Cosmetics which I have received during Flipkart Glamour Fest as a freebie, and I was actually so excited to use that foundation. Ta-da! This is Ace of Face foundation stick in mini size. This is in the shade Latte. I have used this shade once. मैंने इसका पैकेजिंग भी संभाल कर रखा है बिकॉज आई टोटली लव द पैकेजिंग एंड एवरीथिंग. सो बैक देन ये बहुत ही ट्रेंड में था, लाइक इट हैज़ गॉट द ब्रश एक एंड पे एंड दूसरे एंड पे इसका फाउंडेशन था. आई गेस दिस विल बी अ परफेक्ट मैच टू माई स्किन टोन. लेट मी स्वॉच ऑन दिस साइड. ऐसे तो देखने पर से लग रहा है कि दिस विल बी क्वाइट लाइटर टू माय स्किन टोन. आई गेस दिस इज़ वन शेड लाइटर टू माय स्किन टोन. अगर ये एक शेड थोड़ा सा होता तो
आई गेस मेरे स्किन से परफेक्टली मैचेस करता था। ये सारे फाउंडेशन के कवरेज के बारे में आई गेस आई विल डिस्कस दिस इन दी एंड बिकॉज आई हैव डिसाइडेड टू चेक ऑल दिस मतलब कवरेज इसका ऑन माई टैटू विच आई हैव ओवर हियर हाउ ग्रेट दिस फाउंडेशन हाइड्स इट। सो द अनदर फाउंडेशन आई हैव इज फ्रॉम माई ग्लैम, इट्स सुपर सीरम फाउंडेशन विथ हेलुरोनिक एसिड, इट ऑल्सो हैज़ SPF 30। This is in the shade 201 W Crepe. This is how the packaging looks like. Packaging तो काफ़ी cool है इसका, मैंने बहुत ही कम use किया है इस foundation को। ये foundation भी मुझे इतना पसंद नहीं है, like this is okay foundation, not that great one. How does this looks? ये भी perfect तो लग रहा है but ये थोड़ा सा pinkish हो रहा है, इसका भी coverage sheer है, it's not एकदम full coverage वाला foundation. Also mainly I have all matte finishing वाला foundation because I don't like that dewy and एकदम से you know shiny foundations. One more foundation from MyGlam in collaboration with Manish Manotra. I guess ये Manish Manotra का brand है या फिर Manish Manotra ने collab किया इनके साथ, I don't know, but this foundation says it is from Manish Manotra and you can find this on MyGlam. I guess you can also find this on other platforms like Amazon, Nykaa as well. बट ये फाउंडेशन मैंने सबसे ज़्यादा यूज़ किया है बिकॉज दिस शेड्स परफेक्टली मैचेस माय स्किन टोन एंड दिस इज़ लाइक माय गो टू फाउंडेशन। कभी भी मुझे बाहर जाना हो आई जस्ट डोंट थिंक एनी थिंग येस एंड जस्ट अप्लाई दिस फाउंडेशन बिकॉज आई थिंक कि ये फाउंडेशन सबसे मतलब एकदम अच्छे से परफेक्टली मेरे स्किन को लगता है। लेट मी स्वॉच इट फॉर यू गाइज। So this is how the shade looks. This is also a warm tone foundation. This is in the shade neutral vanilla. But ये neutral नहीं लग रहा बिल्कुल भी, I can see ये थोड़ा सा warm है. Okay, let me swatch here. See ये कितना perfectly blend होता है और ये कितना perfectly disappear हो जाता है मेरी skin में. मतलब it's like I have applied anything on my skin. Let me apply more for you guys. See, it doesn't seems like I have applied any foundation on my skin. ये इतना अच्छे से मेरा shade एकदम से match करता है. ओके सो नाउ ओनली 3 प्रोडक्ट्स आर लेफ्ट, मैं ज़्यादा नहीं पकाऊंगी आप लोग को। द अनदर फाउंडेशन आई हैव इज फ्रॉम मैक, इट्स देयर स्टूडियो फिक्स फ्लूइड फाउंडेशन विथ SPF 15, इट्स अ मिनी फाउंडेशन बट दिस इज़ नॉट ऑफ माई शेड, ये थोड़ा सा डार्क है मेरे स्किन टोन से, इट इज़ टू डार्क फॉर माई स्किन टोन। सी पूरा कैरमल जैसा शेड है इसका, this is too warm and too caramel but I just love this foundation, this is like OG foundation, matlab sabka favorite hai ye. I have used this foundation as a bronzer many time, trust me, and I mainly mix this foundation with my other foundation और फिर मैं उसको लगाती हूँ, बट आई डू यूज दिस फाउंडेशन। सी दिस इज टू वॉर्म। अभी ये ब्रश को मैंने और भी बहुत सारे फाउंडेशन पे यूज़ किया है, तो सो आई मीन फाउंडेशन को ब्लेंड करने के लिए यूज़ किया है, सो मुझे ये ब्रश पे अभी भरोसा नहीं है, बट यू कैन सी आई मीन यू कैन चेक, ये अभी भी इतना ब्राउन और एकदम वॉर्म टोन लग रहा है। This is not at all of my shade. If you are darker then my, I mean if you are darker, one or two shade darker to my skin tone, then I guess you can definitely check this out.
check this out. This is in the shade NC45. I have received this foundation in PR and that's why this is not of my shade. One more product from MAC. This is not a foundation, but this is a skin tint. But this is like dewy skin tint. Iska shade jo hai wo ekdam foundation ke jaisa hai. You can use this as a highlighter. Matlab, it's a kind of strobe cream. I'll swatch it for you guys. You must need this. You just need this product. Check out how shimmery this products, like, you know, itna acche se shine deta hai. Ye exactly ek stroke cream ki tarah work karta hai. Just have a look. Let me apply this on my skin. I'll apply it to the highlighting part. It doesn't has any coverage or anything, but ये एकदम ऐसे dewy effect देता है. Just have a look. Like if you are a person who loves like एकदम dewy skin, then this product is definitely for you guys. Now we have come to our last product, which is Too Faced का Born This Way foundation. This is in the shade vanilla, but ये ज़रा भी vanilla की तरह नहीं है. मतलब दिस वनीला एंड दिस वनीला आर लाइक टू डिफरेंट शेड्स. लाइक दिस इज दिस व्हाट यू कैन से दिस मैचेस परफेक्टली टू माय स्किन एंड ये थोड़ा सा लाइट है मेरे स्किन से. ओके लेट मी स्वॉच इट फॉर यू गाइस. आई टोटली लव द पैकेजिंग. ये फाउंडेशन का कवरेज इज लाइक नेक्स्ट लेवल. You can see this foundation being used by many bloggers as well. I hope ye shade match karta mere skin se, because I so want this product. But this range for like 3600 something, which I definitely can't afford abhi ke liye to. Let me swatch it here for you guys. This is super light to my skin tone and that's why you can see ये बहुत ही white cast जैसे देता है, because this is light to my actual skin and I guess this is एकदम cool tone में है. अगर ये warm tone में होता थोड़ा सा तो I guess ये मेरे skin से perfectly match करता था. But इसका coverage is like amazing. This has buildable coverage. ये काफ़ी मेरे स्किन टोन से एकदम अलग है. This doesn't matches my skin, but yet I love this foundation. I mix this foundation with my MAC foundation. Super light, super dark and था medium skin tone. नहीं medium shade. My shade. I really wanted to check out अगर ये थोड़ा सा भी oxidize होता है तो let's see after a while if this the shade changes its shade. So guys, to check if the shades oxidize or not, I have applied few shades on my hands. I have swatched them on my hands and after 10-15 minutes I'll swatch them again and see if the shade oxidized and also ये मुझे लग रहा है ये थोड़ा सा हल्का सा ऑक्सीडाइज हुआ है, बिकॉज ये थोड़ा मेरे स्किन से मैच होने लगा है. वॉट यू से गाइज, या फिर अभी भी वैसा ही, और ये बस मेरा वहम है. डू लेट मी नो इन द कॉमेंट सेक्शन. आई गेस ये हल्का सा तो मतलब मैच हुआ है थोड़ा, जिससे मैं बर्दाश्त कर सकूँ उतना तो ये ऑक्सीडाइज हुआ है. डू लेट मी नो इन द कॉमेंट सेक्शन व्हाट्स योर थॉट ऑन दिस फाउंडेशन एंड या विल वेट फॉर 10 मिनट्स एंड आई विल गेट बैक टू यू गाइज. ओके गाइज, सो आई एम बैक आफ्टर 10 मिनट्स एंड आई हैव स्वॉच द फाउंडेशंस अगेन. आपको क्या लगता है कौन सा फाउंडेशन सबसे ज़्यादा स्वॉच हुआ है? दिस इज़ फ्रॉम Maybelline, दिस इज़ फ्रॉम My Glam,
दिस इज़ फ्रॉम मनीष मल्होत्रा. नहीं नहीं वेट वेट वेट, दिस वॉज फ्रॉम मनीष मल्होत्रा. दिस इज़ फ्रॉम टू फेस्ड का फाउंडेशन. दिस इज़ फ्रॉम फेसिस कैनेडा एंड दिस इज़ फ्रॉम शुगर. आपको क्या लगता है कौन सा फाउंडेशन सबसे ज़्यादा ऑक्सीडाइज हुआ है? ऑक्सीडाइज तो आई गेस हल्का हल्का सा सब हुए हैं, लेकिन सबसे ज़्यादा आई गेस शुगर का हुआ है. दिस वन ये सबसे ज़्यादा ऑक्सीडाइज हुआ है. एंड देन मेबलिन का भी हल्का सा ऑक्सीडाइज हुआ है. एंड आई गेस मनीष मल्होत्रा का फाउंडेशन इज़ क्वाइट सिमिलर, ये ऑक्सीडाइज नहीं हुआ है. एंड टू फेस्ड का भी ऑक्सीडाइज नहीं हुआ है. एंड फेसिस कैनरा का भी ऑक्सीडाइज नहीं हुआ है. ये जो माइग्लम का है ये हल्का सा ऑक्सीडाइज हुआ है, ज़्यादा नहीं. अल्सो इन दिस 10 मिनट्स आई हैव ऑल्सो चेक्ड अबाउट द कवरेज दिस फाउंडेशन गिव्स. सबसे ज़्यादा मैं रेटिंग्स दूंगी मैक एंड मेबलिन को. ये सबसे ज़्यादा इन सब में से ये सबसे ज़्यादा कवरेज प्रोवाइड करता है, काफ़ी अच्छी कवरेज प्रोवाइड करता है ये. सो इफ़ यू आर लुकिंग फॉर अ फुल कवरेज और सेमी कवरेज और बिल्डेबल कवरेज फाउंडेशन, दैन यू मस्ट चेक दिस आउट. टू फेस का फाउंडेशन भी काफ़ी अच्छी कवरेज देता है, बट नॉट लाइक दीज टू वन. बाकी सारे फाउंडेशन भी अच्छा ही कवरेज देते हैं, लाइक दे आर बिल्डेबल. मतलब जितना आप लगाओगे उतना वो अच्छी कवरेज देगा. बाकी तो नंबर वन फाउंडेशन में ऑब्वियसली आई हैव माई मैक का एंड टू फेस का कॉम्बिनेशन वाला फाउंडेशन. आई मिक्स दीज टू फाउंडेशन टू क्रिएट माई ओन शेड एंड दिस इज़ वन ऑफ द बेस्ट शेड. आई मीन बेस्ट फाउंडेशन I'll ever have the combination of these two. Third number पे I'll have this My Glam का. Although ये एक्सपायरी का थोड़ा अलग इशू है इसका, बट आई रियली लव दिस फाउंडेशन. ये भी थोड़ा सा शेयर कवरेज देता है, इट्स नॉट एकदम से फुल कवरेज पर नहीं देता, बट देन टू आई लव दिस फाउंडेशन. एंड फिट मी तो ऑब्वियसली आई कीप दीज टू ऑन लाइक एकदम लेवल में रैंकिंग. आफ्टर दैट आई हैव दिस फाउंडेशन लाइक नंबर थर्ड. येस दिस फाउंडेशन आई कीप दिस ऑन नंबर थर्ड बिकॉज इसका कवरेज भी काफ़ी अच्छा है, शेड भी काफ़ी अच्छा है और ये ब्लेंडिंग और लाइक एप्लीकेशन एंड ब्लेंडिंग भी इसका बहुत ईजी है. सो दिस विल बी ऑन नंबर थर्ड. नंबर फोर्थ पे आई हैव दिस फेसिस कैनेडा का फाउंडेशन. ये फाउंडेशन मतलब काफ़ी आपके गो टू लुक के लिए काफ़ी अच्छा है, बिकॉज यू डोंट नीड टू अप्लाई मॉइस्चराइजर और सनस्क्रीन एकदम अलग से, बस ये लगा लो एंड दैट्स इट. सो ये काफ़ी एकदम क्विक फाउंडेशन वाला है, लाइक एकदम जब आप हरी में हो तब आप बस ये लगा लो एंड दैट्स इट. उसके बाद में आई विल कीप दीज टू प्रोडक्ट्स बिकॉज ना मुझे इन दोनों का शेड पसंद है. हाँ मतलब ये फिर भी ठीक है, लाइक आई डू लव दिस, बट कंपैरेटिवली मतलब बाकी सब प्रोडक्ट्स को मैं अगर देखूँ सो ये उन सब के बाद आएगा, बिकॉज आई डू मतलब देर आर अदर फाउंडेशन जो काफ़ी अच्छे से वर्क करता है. और जब ये मुझे पता चला कि ये थोड़ा ऑक्सीडाइज भी होता है देन आई डोंट फील लाइक आई यूज़ दिस प्रोडक्ट फिर से, क्योंकि ये ऑलरेडी एकदम सेम था और थोड़ा सा हल्का मेरे स्किन टोन से हल्का सा डार्क था, तो ये और ज़्यादा डार्क हो जाएगा जिसकी वजह से मेरा लुक और ज़्यादा यू नो डल लगेगा. सो दैट्स वाई आई विल कीप दिस एकदम सेकेंड लास्ट में. दिस इज़ अ सुपर सीरम फाउंडेशन बट स्टिल वैसी फीलिंग नहीं आ रही है. एंड गाइज दैट्स इट, दैट्स ऑल फॉर टुडेज वीडियो. आई नो मैंने मेकअप नहीं लगाया अभी मैं करूँगी, बट या दैट्स इट फॉर टुडेज वीडियो विच वॉज ऑल अबाउट माई फाउंडेशंस. एंड आई होप यू लव दिस वीडियो. इफ यू डू देन डोंट फॉरगेट टू लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब टू माई चैनल. ऑल्सो Also, don't forget to follow me on my Instagram account because I'm super active there. I'll mention the link in the description box. So, yeah, do have a look there. And we'll see you next time. Up to then, do take care of yourself. Bye.